बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुजोग थेरेपी में आज हम बात करेंगे स्नीजिंग की। छींक आना वैसे तो एक नॉर्मल सी बात है, लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, आप इस मसले से परेशान हैं, तो सुजोग थेरेपी की मदद से बहुत ही आसानी के साथ आप घर बैठे ही अपना इलाज खुद कर सकते हैं। आपने करना क्या है कि अंगूठे के इस वाले एरिया में, यहाँ पे ये जो उभरा हुआ एरिया है, ये हमारा नोज पॉइंट है। इसको हमने 2 मिनट के लिए प्रेशर देना है। प्रेस रिलीज, प्रेस रिलीज, प्रेस रिलीज। 2 मिनट प्रेशर देने के बाद सर्जिकल टेप पे इस तरीके से काली मिर्च लगा के नोज पॉइंट पे लगा देनी है, इस तरह से। उसके बाद रिंग फिंगर का ये जो मिडल जॉइंट है, इसको अच्छे तरीके से प्रेशर देते हुए मसाज करनी है 2 मिनट के लिए। फिर ट्विस्ट करना है आपने इसको। अगर आपके पास रिंग मसाजर है तो 2 मिनट के लिए आप रिंग मसाजर से मसाज करेंगे। उसके बाद टेप के ऊपर इस तरीके से मेथी दाना चिपका के इस जॉइंट पे लगा लेंगे, इस तरीके से। सीड्स को आपने 4 घंटे लगातार लगा रहने देना है, उसके बाद उतार देना है। इंशाल्लाह पहले ही दिन से आपको फर्क महसूस होगा और आहिस्ता आहिस्ता आप इस मसले से बिल्कुल निजात पा लेंगे। अल्लाह ताला आपको ईमान वाली और सेहत वाली जिंदगी दे। अल्लाह हाफिज।